जय धरती माँ, जय गौ माता। गूंज रहा है मंत्र महान, सुखद सुमंगल विश्व कामना, जीव मात्र का हो कल्याण। वंदे गौ मातरम। प्राचीन समय में भारत सोने की चिड़िया, घी दूध की नदियां बहाने वाला देश, विश्व गुरु कहलाता था। भारत की समृद्धि और ख्याति गौ संरक्षण, गौ आधारित अर्थव्यवस्था और गौ संस्कृति पर आधारित भारतीय जीवन पद्धति के कारण था। गौ माता संपूर्ण ब्रह्मांड अर्थात साक्षात नारायण का ही स्वरूप है। तो आज हम धेनु मानस का पाठ करेंगे। इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय गौ माता जरूर लिखें। आज हम तीसरा सर्ग 52 से आगे पाठ करेंगे। चलिए कथा में प्रवेश करते हैं। कर्म विवेक भक्ति परधानु, द्वापर त्रेता सतयुग जानु। कलि के हेतु रचऊं भगवानु, चौर जोग को करहि विधानु। जय गौ माँ, जय जय गोपाल। कर्म योग, ज्ञान योग, भक्ति योग द्वापर, त्रेता एवं सतयुग में प्रधान थे। कलयुग के लिए तो भगवान ने चौर योग के विधान की रचना की है। तभी तो प्रभु श्री कृष्ण ने माखन चोरी की लीला की थी। सेवत धेनु दूध दधि पाई, बिन बुलाव आवत जदुराई। उपजत सुर भी प्रीत उर जबहि, हरि साक्षात्कार होई तबहि। धेनु की सेवा करके दूध दही प्राप्त करो। उस घर में भगवान श्री कृष्ण बिना ही बुलाए आ जाते हैं। उनको फिर बुलाने की जरूरत नहीं पड़ती। जैसे ही व्यक्ति के हृदय में गौ माता के प्रति प्रेम पैदा हो जाता है, आस्था पैदा हो जाती है, वैसे ही हरि का साक्षात्कार होने लगता है। त्याग भाव शिव रूप समानी, कर्म प्रधान जीव गति जानी। प्रेम नहाई रहत नित त्यागु, अमर अकंटक भयउ विरागु। जय गौ माँ, जय जय गोपाल। त्याग के भाव में ही शिव का रूप समाया हुआ है। जीव की गति में कर्म की प्रधानता होती है। त्याग जब प्रेम में स्नान कर लेता है तो वह निष्कंटक अमर होकर वैराग्य बन जाता है। धन्य भारती तब ही कहाई, राष्ट्र मात पद सोहत गाई। गौ को दियो प्रथम स्थानु, पूजे जगत कृष्ण भगवानु। यह भारत माँ तभी धन्य कहलाएगी जब राष्ट्रदेव पद पर गौमाता सुशोभित होगी। गौ माँ को प्रथम स्थान देने से ही जगत में श्री कृष्ण भगवान पूजे जाते हैं। सत्य सनातन संस्कृति गौ गंगा सतमूल, असुर मिटावत नित फिरे, तो उपजे बहुशूल। जय गौ माँ, जय गोपाल। ये हमारे सत्य सनातन धर्म की मूल है, हमारी गौ माता और गंगा मैया। असुर लोग इनको ही मिटाने में लगे हुए हैं। उनकी हर कोशिश है इनको मिटाने के लिए, इसलिए बहुत सारे शूल पैदा हो रहे हैं, तभी हम दुखी हो रहे हैं। भूकंप कहे गाई की गाथा, कांपे धरा त्रास अति जाता। जा दिन धरा धेनु न होई, रसा रसा तलता छन खोई। जय गौ माँ, जय जय गोपाल। ये जो भूकंप आते हैं, बार बार भूकंप आते रहते हैं, कभी कहीं, वो गाय की गाथा ही गा रहा है। जब गौमाता को बहुत त्रास होता है, बहुत दुख देते हैं हम लोग, तभी पृथ्वी कांपती है। जिस दिन पृथ्वी पर धेनु नहीं होगी, उसी क्षण पृथ्वी रसातल को चली जाएगी। धेनु है तो पृथ्वी है। सुखी धेनु सतयुग ही बसाई, दुखी काल कलि दियो बनाई। मृत भई संस्कृति जीवित की जो, सत सत गुरु दक्षिण सोई दीजो। जय गौ माँ, जय जय गोपाल। जब गौ माता सुखी होती है तो सतयुग बस जाता है, एवं गौ माता के दुखी होते ही कलयुग होना शुरू हो जाता है। मरी हुई संस्कृति को जीवित करना है, सच्ची गुरु दक्षिणा देना है। बंध्या जस गौ गंगा आजू, को करी सकत मातु को काजू।
केवल गीत रहो अवशेषु, नहीं अनुगमन करहि को देसु। गौ गंगा जैसी आज बांझ हो गई हो ऐसे लगता है। इन माताओं का काम रक्षा करने के लिए आज कोई नहीं आ रहा है। अब तो केवल गीत ही अवशेष रह गए हैं। अनुगमन करने वाला आज इस देश में कोई नहीं है। जब जब ऋषि कीर्ति संकट पाई, काली रूप रखे माँ आई। अष्टमी तिथि महागौ कहाई, रिद्धि सिद्धि दाती सुखदाई। जब जब ऋषि संस्कृति संकट में पड़ती है तब तब माँ भगवती काली रूप धारण करती है। अष्टमी तिथि महागौ को ही कहा गया है, जो संपूर्ण रिद्धि सिद्धि सुख देने वाली दाती है। जहाँ कुमति तहाँ होत हैं सदा धर्म अपमान, दुख पावत रोवत फिरे कर सज्जन सन्मान। जय गो माँ जय गोपाल। जहाँ कुमति होती है वहाँ हमेशा धर्म का अपमान होता है, व्यक्ति दुख पाकर रोता फिरता है, इसलिए सदा सज्जन का सम्मान करो। सज्जन कौन है? हमारी गौ माता। प्रभु की चरण पादुका राखी, गौ पाछे दावत नित साखी। गीत मनोहर गोविंद गावे, सो गीता हरिजन उर लावे। समुझत पशु गो बड़े अपमानु, मंगल कर्म व्यर्थ सब जानू। रावण ऋषि कुल जन्म धराई, गौ के द्रोह असुर कहलाई। गौ माता को पशु समझने वाला इंसान मूर्ख है, वो गौ माता का अपमान कर रहा है। गौ माँ पशु नहीं है, गौ माँ चलता फिरता मंदिर है, सर्वदेव में ही है गौ माता। सारे मांगलिक कर्मों को व्यर्थ जानो जब तक आप गौ माता के द्रव्यों का उनमें उपयोग नहीं करते। रावण ऋषि के कुल में जन्म लेकर आया एवं गौ के द्रोह के कारण असुर कहलाया। सो निशिचर अधम अभिमानी, गंगा जल सोई जाने पानी। राम ब्रह्म व्यापक जगदीशा, मूढ़ जानी नर जो अवनीशा। वह निशाचर अधर्मी अभिमानी गंगा जल को पानी मानता है। राम ब्रह्म व्यापक जगदीश है, लेकिन मूढ़ लोग पृथ्वी के मालिक को मनुष्य समझते हैं। कृष्ण भगति गौ सेवा जानी, धेनु विमुख दम्भी अभिमानी। गल कंबल घंटी जब बाजे, संकट सकल वेग ते भाजे। जय गौ माँ जय जय गोपाल। कृष्ण की भक्ति गौ सेवा से ही मिलती है। जो व्यक्ति धेनु के विमुख रहकर श्री कृष्ण की बात करता है, केवल माला को ही जपता है, वह ढोंगी है, अभिमानी है। गोमाता के गल कंबल में जब घंटी बजती है तो सारे संकट बड़े ही वेग से भाग जाते हैं, कोई संकट निकट नहीं आता। कृष्ण पादुका सिर धरी, उद्धव उत्तर आई। धेनु सदा निवसत यहाँ, धन्य दरस जो पाई। जय गौ माँ जय गोपाल। श्री कृष्ण की चरण पादुका सिर पर रखकर उद्धव जी उत्तर दिशा की ओर आए। यहाँ सदा ही धेनु का निवास है, वे लोग धन्य हैं जो दर्शन पाते हैं। नृप सुद्युम्न सत्ता सुख पाई, भोग विलास बस नारीपन आई। महिषी सुत महिषासुर होई, तजहि धेनु तिन की गति सोई। राजा सुद्युम्न सत्ता के सुख को पाकर दिन रात भोग विलास में खोया रहा और उसके जीवन में नारीपना आ गया। वह इला नाम की स्त्री बन गया, ऐसा पुराणों में उल्लेख है। महिषी से प्यार होने पर महिषी का बेटा महिषासुर हो गया। गाय छोड़ने वालों की यही गति हो रही है। अघ सब मिटत गाये दिए चारा, धन्य जन्म जग सो अवतारा। भाग्यवंत उत्तर दिशि लोगु, रखत पादुका सिर करि जोगु। जय गौ माँ जय जय गोपाल। सारे पाप गाय माता को चारा देते ही मिट जाते हैं। उस व्यक्ति का जन्म धन्य है, वह अवतारी पुरुष है। उत्तर दिशा के लोग भाग्यशाली हैं जो भगवान की चरण पादुका को सिर पर रखकर अपना योग भगवान से कर रहे हैं।
दिशि उत्तर पथ पथिक सचेतु, जीवन राह बनावत सेतु। ऊर्जावान शिखा प्रविशाई, दक्षिण पाद सोवत न भलाई। उत्तर दिशा रास्ता है, पथिक को सचेत करती है एवं जीवन की राह के लिए सेतु बनाने वाली है। वो क्या है? हमारी गौ माता। गौ माता इस जन्म में तो हमारा भला ही करेगी, लेकिन भवसागर को भी पार वो बहुत आसानी से करवा देगी। शिखा से व्यक्ति ऊर्जावान बनता है। दक्षिण पाद यानी दक्षिण की दिशा को पैर करने से सोने में भला नहीं होता। पकड़त चरण भगति बल बाड़ी, खेचत शिखा तमो गुण ठाड़ी। धेनु चरण रज अतिशय शांति, करत पान पय बाढ़त कांति। जय गौ माँ जय जय गोपाल। गौ माता के चरण पकड़ने से भक्ति बल बढ़ता है और दूसरे की शिखा खींचने से तमोगुण बढ़ता है। धेनु माता के चरणों की धूल में बहुत ही शांति है। जो व्यक्ति गौ माता का दूध पीता है, पंचगव्य का पान करता है, उसके शरीर की कांति बढ़ जाती है। मात पिता की पूर्णता, सुत रुसुता सुहाई। राम पिता त्यागे तन, पुत्री बिन दुख पाई। जय गौ माँ जय गोपाल। माता पिता की पूर्णता तभी है जब बेटा और बेटी दोनों मिल जाएं। राम जी के पिता शरीर छोड़ते समय पुत्री के बिना ही दुख प्राप्त करते हैं, अर्थात केवल पुत्र होने पुत्री का अभाव ही ऐसा योग बनाता है। पुरुष सुदर्शन शशि मुख नारी, रह अनुकूल सदा महतारी। पात पति परमेश बनाई, पतिव्रत नारी परम निपुणाई। पुरुष सुदर्शन सुंदर दृष्टि वाला और नारी शशिमुखी सुंदर जुबान वाली हो, वहाँ हमेशा माँ अनुकूल रहती है। पत्र के समान पति को भी पात्र परमेश्वर बना दे, वही नारी पतिव्रता एवं परम निपुण है। मुख प्रसन्न ही अनेह प्रवाहु, हरि प्रसाद जानेऊ उछाहु। ग्रंथ कंठ गत बार समाना, मति उतरे सो क्रिया प्रमाना। जय गौ माँ जय जय गोपाल। मुख पर प्रसन्नता हो और हृदय में प्रेम का प्रवाह हो, वही उत्साह मिलना भगवान का प्रसाद जानना चाहिए। ग्रंथ केवल कंठ में हो तो वह भार के समान है, जब वह बुद्धि में उतर जाए, क्रिया होने लगे, तभी वो प्रमाण होता है। चित बित संग संग नहीं रही, काल गति भल अनबल चलई। सरल भाव शिव रूप बखानी, भोलो भलो कहत हर्षानी। चित्त और वित्त एक साथ नहीं रहते, भला बुरा समय के अनुसार ही सम्मानित होता है। सरल भाव ही शिव रूप बखान किया गया है और सरल भाव ही प्रभु शिव को बहुत भाता है। लोग भोला भला कहते हुए हर्षित होते हैं। धर्म हेतु धन होई जेहि काला, सो दुह लोक भयो प्रतिपाला। आत्माहन गति तिन की जानो, ज्ञान विराग भगति विश्रानो। जब धन धर्म के लिए होता है, धर्म के कार्यों में लगता है, वह दोनों लोक में प्रतिपालक हो जाता है। आत्माहन गति उनकी जानो जो ज्ञान वैराग्य एवं भक्ति को भूल गए हैं। अंग भंग होवत वही, जे निज काज विसार। धेनु पीर भूकंप है, करूं सुजन विचार। जय गौ माँ जय गोपाल। उसी का अंग भंग होता है जो अपना कार्य भूल जाता है। हमारा कार्य क्या है? गौ माता की रक्षा करना, गौ के लिए हमेशा तत्पर रहना। धेनु की पीड़ा भूकंप रूप में दिखती है, सुजन लोग इस पर विचार करें। तो यही जन्म मिला है हमें गौ माता की सेवा करने के लिए, तो हमें देर न करते हुए गौ माता के चरणों में जाना चाहिए। जय गौ माँ जय जय गोपाल, जय गौ माँ जय जय गोपाल। सुरभि शरणं सुरभि शरणं सुरभि शरणं सुरभि शरणं। हरि शरणं हरि शरणं हरि शरणं।